हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू व्हाट आई ईट इन अ डे प्लस अ डे इन माय लाइफ। तो सबसे पहले मैंने बनाए ये क्यूट से राउंड सैंडविचेस। दिखने में इतने अच्छे नहीं लग रहे थे बट खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी थे। बाद मैंने नेटफ्लिक्स पे एक ये सीरीज़ देखी जो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी मुझे। अकीरा मुझे पता नहीं क्यों घूर रहा था खड़ा हुआ। देन मेरे कज़न्स आ गए तो हम लोगों ने ये थोड़े स्नैक्स वगैरह खाए, गेम्स खेली। फिर हम लोग ने मेरी मासी का बर्थडे सेलिब्रेट किया, देन मूवी देखी। उसके बाद बहुत तेज़ बारिश आ गई थी। जब ऐसा मौसम होता है ना तो मेरी बालकनी इतनी सुंदर लग रही होती है, इतना अच्छा व्यू आ रहा होता है वहाँ से। फिर हमने लंच में खाई चिकन बिरयानी। रात को मुझे कुछ अच्छा खाने का मन था तो मैंने ये बनाई। मेरे पास मैगी पड़ी थी स्पाइसी गार्लिक वाली, लेकिन मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। अगर आप कुछ लगती तो मुझे कमेंट करके बताना। तो मैंने थोड़ा सा केक एंजॉय किया। या दैट्स ऑल फॉर टुडे, आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम, बाय।